तो हेलो गाइस, तो आज हमारे पोल्ट्री फार्म को पूरा साफ सफाई कर रहे हैं, क्योंकि साफ तो करना ही पड़ेगा ना, आप लोग को पता ही होगा। चिक्सा डलेगा तो इसलिए साफ कर रहे हैं हम। तो गाइस पूरा भूसा को तो उखाड़ दिए हैं। तो गाइस सब देख सकते हो पूरा वीडियो को। तो गाइस अब इसको ट्रैक्टर में डालेंगे, मिलते हैं वीडियो के अंदर में। तो हेलो गाइस, तो अब देख सकते हो गाइस, उसको बोरी से डालकर उसमें डाल रहे हैं, फिर ट्रैक्टर में। वीडियो के अंदर आप लोग को बताते हैं। वैसे उसको 2 लोग पकड़ कर लेके जा रहे हैं। उसके बाद उसको ट्रैक्टर में डालेंगे। तो गाइस ट्रैक्टर में डालने के लिए स्टार्ट जा रहे हैं। तो गाइस अब ट्रैक्टर में भी डाल दिए। अब ट्रैक्टर के ऊपर में ही बस आप हो चुका। तो चलिए वीडियो के अंदर में आप लोग को पूरा बताते हैं। तो गाइस देखते रहिए, वीडियो में बने रहिए। पहले बार है तो चैनल सब्सक्राइब कर देना। आज के लिए इतना ही, वीडियो काफ़ी है, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग।